सिंध में ज़िला टंडवालायार हरियाली और बागात की वजह से बहुत मशहूर है। हम उन बागात से होते हुए पक्की सड़क के बाद कच्चे और कांटेदार रास्ते से होते हुए उस जंगल के आदमी अफजल मंगरियों के साथ मिलने निकल पड़े। बिलाखिर हम उनसे जा मिले जो परिंदों की मुख्तलिफ आवाज़ें निकालता है। आइए आप भी लुत्फ़ अंदोज़ हो जाएं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपके साथ सरमद खोसो। आइए अफजल मंगरियों के साथ चलते हैं और ज़बानें कुछ सुनते हैं परिंदों की। ये जंगली बंदा भी है, भैंसें और बकरियां भी चराता है और परिंदों से ये प्यार भी करता है और परिंदे इनसे प्यार करते हैं। और ज़बानें परिंदों की भी हम इनसे सुनेंगे। वालेकुम नाजरीन, मेरा नाम अफज़ल है। मैं मंगरिया हूँ और मैं माल चराता हूँ सारे दिन। और उसके बाद परिंदे से भी मेरी मोहब्बत है, मैं उनकी बोली सीखता हूँ। ये मेरे उस्ताद ये परिंदे ही हैं। मैं आपको इस परिंदे की बोली सुनाऊँगा। टटेरी की बोली सुनाता हूँ। इसको जब खतरा होता है फिर ऐसे बोलती है। जब आदमी को देखती है फिर ऐसे बोलती है। आपको ताड़े की बोली सुनाता हूँ। ये बारिश का परिंदा है, उसको हम सिंधी में ताड़ा कहते हैं। अभी उसकी मैं बोली सुनाता हूँ आपको। अभी मैं आपको कुक्कुड़ के बच्चे की बोली सुनाता हूँ, छोटे बच्चे की। अभी बड़ा बच्चा। अभी 2-3 बच्चे मिले हुए हैं आप में। अभी इसकी माँ इसको पुकारेगी। ये अपनी माँ के कोड़े में बच्चा गया है। अभी मैं आपको सुनाऊंगा कोयल की बोली। फजर के टाइम जो पंछी आपको नींद से उड़ाता है, वो पंछी उन पंछी की मैं बोली सुनाता हूँ। उसका नाम है कारकंछी। इंसान को कहते हैं उठो इबादत करो। आपको मैं मोर के बच्चे की बोली सुनाऊंगा।
अब इन बच्चों की माँ इन बच्चों को पुकार रही है। मोरनी जो खतरा होता है वो अपने बच्चे को होशियार करती है छुपने के लिए। अब ये उड़ जाती है। अब मोर खुद की बोली सुनाता हूँ जो मोर है। मैं आपको बाज की बोली सुनाता हूँ। मैं आपको तितर के बच्चे की बोली सुनाऊंगा, फिर उसके बाद बड़े तितरे की बोली सुनाऊंगा। अब इसकी माँ आएगी, इस बच्चे की बोली सुन के आएगी। अब जोड़ी तितरे की बोलेगी। अब मैं आपको नर और मादी की दोनों के साथ में सुनाता हूँ बोली। अब जोड़ी और दूसरी जोड़ी की सुनाता हूँ। अब अछड़े तितर की खाली मादी की बोली सुनाता हूँ। अब दो मादियाँ मिली हुई हैं। अब नर तितर की बोली सुनाता हूँ। इस जंगल के आदमी अफजल मंगरियों ने अपने खूबसूरत आवाज़ में हमें गाने भी सुनाए। आपको मैं गाना सुनाता हूँ उर्दू से। बेवफायूं तेरा मुस्कुराना, बेवफायूं तेरा मुस्कुराना, भूल जाने के काबिल नहीं है। बेवफायूं तेरा मुस्कुराना, भूल जाने के काबिल नहीं है। चल उड़ जा रे पंछी के अब ये देश हुआ बेगाना। चल उड़ जा रे पंछी के अब ये देश हुआ बेगाना। भूल जा अब मस्त हवाएं, उड़ना डाली डाली। तेरी किस्मत में लिखा है जीते जी मर जाना। चल उड़
जा रे पंछी के अब ये देश हुआ बेगाना। जिसकी तलाश में हम थे वो जंगल का आदमी हमें मिल गया। क्या बात के साथ मैं हूँ आपके साथ। सरमद खोसो को दीजिए इजाज़त। अल्लाह।